नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल राइडर पॉइंट ऑटो पर। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये होंडा की SP 125 बाइक है। ये लगभग आपका देख सकते हैं 70,000 किलोमीटर के आसपास चल गया है, ठीक है। लेकिन इसका आवाज़ आप देख सकते हैं। वैसे ये इंजन का काम के लगभग तो गाड़ी हो ही गया, चल ही गया है, लेकिन तब भी आवाज़ इसका उस हिसाब से बहुत ज़्यादा ख़राब है। आइए इसको एक बार स्टार्ट करके आवाज़ सुनाते हैं। न्यूट्रल कर लेता हूँ पहले गाड़ी। ये आवाज़ सुन सकते हैं, कितना ख़राब आवाज़ हो रहा है। ये या तो कैम रॉकर इसका ख़राब हो गया है, बैरिंग वैरिंग टूट गया है, या टाइमिंग चेन का टेंशनर उसमें का कुछ प्रॉब्लम है इसमें, क्योंकि टाइमिंग चेन खराब होने से इतना ख़राब आवाज़ नहीं होता है। या तो ये कैम रॉकर का आवाज़ है, या फिर ये टाइमिंग चेन का टेंशनर टूट गया है। कुछ टूटने फटने का ही इतना ख़राब आवाज़ हो रहा है, क्योंकि इंजन अगर पिस्टन विस्टन का आवाज़ होता है इतना आवाज़ नहीं होता। ये जरूर कुछ अलग ही आवाज़ हो रहा है। इसको देखते हैं खोल के क्या होता है आवाज़। खोलने के बाद फिर आपसे मिलते हैं, वो फिर आप कुछ फाइंड आउट कराता है कि आखिर ये इतना ख़राब आवाज़ किस चीज़ का होता है। एक बार और आप आवाज़ देख लें। गाड़ी जिस हिसाब से चला हुआ है उस हिसाब से आवाज़, इंजन का आवाज़, इंजन धुआं मारना चाहिए था, या थोड़ा क्रैंक का आवाज़ होता तो वो ठीक था। बट ये आवाज़ एक अलग ही आवाज़ है। इसे खोल के हमें देखना है, देखते हैं क्या है, उसके बाद आपसे मिलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखा हमने, जब इसका हेड टॉप खोला है उसके बाद ये देख सकते हैं, ये इसका पकड़ का बैरिंग टूटा हुआ है। देख सकते हैं ये टूटा हुआ किस तरह से, देख सकते हैं हिल रहा है, देख सकते हैं। ये भी हल्का टूटा हुआ है, ये भी हल्का टूटा हुआ है। यहाँ देखिए टैपेट में कितना गैप है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये टैपेट का गैप जो रहेगा, इतना गैप रहेगा तो ये किट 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 बहुत जोर का आवाज़ करेगा। एक तो बैरिंग टूटा हुआ इधर में देख लीजिए, ये तो अलग आवाज़ करेगा, और ऊपर उसके बाद ये टैपेट का गैप जो देख सकते हैं, ये किट किट टैपेट ढीला होने के बाद किस तरह थोड़ा भी ढीला हो तो कितना आवाज़ करता है। तो ये इतना ढीला रहेगा तो आवाज़ करेगा। ये दूसरे साइड का भी थोड़ा ढीला है, एग्जॉस्ट भी थोड़ा ढीला है, उधर भी आवाज़ करेगा। तो ये इसी का आवाज़ है ना। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमने रॉकर और ये कैम को खोल कर निकाल लिया है। ये देख सकते हैं वो जो मेन आवाज़ हो रहा था, बहुत ज़ोर का आवाज़ जो कर रहा था किट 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 किट, ये देख सकते हैं। ये देखिए कितना प्ले है ये रॉकर के बैरिंग, देख सकते हैं। ये देख सकते हैं ये बैरिंग पूरा अंदर से टूट गया। अंदर में जो रोलर रहता है बैरिंग का वो पूरा टूट गया है, ये देख सकते हैं। ये इसके वजह से ये इतना प्ले है, इसके वजह से ये इतना किट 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 इतना ज़ोर का आवाज़ कर रहा था। जब मैंने आपको पहले ही बोला कि ये कैम का बैरिंग या रॉकर टूट गया है, जिसके कारण ये आवाज़ हो रहा है। क्योंकि जिस तरह का ये आवाज़ हो रहा था, ये इंजन में पिस्टन का आवाज़, ये क्रैंक का आवाज़ वैसा है, या टाइमिंग चेन का वैसा आवाज़ नहीं होता। ये कैम रॉकर का ही आवाज़ होता है, क्योंकि हमें इतना एक्सपीरियंस है कि हमें आवाज़ से पता चल जाता है कि किस चीज़ का ये आवाज़ है। बट हमने खोल के पहले कंफर्म कर लिया कि क्या आवाज़ है। तो देख सकते हैं, तो देख सकते हैं ये मेन जो आवाज़ था ये रॉकर का ही आवाज़ था। बाकी अब हम इसे रिप्लेस करने के बाद ही फिर गाड़ी को स्टार्ट करके फिर साउंड चेक करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं अब हमें ये रॉकर तो बहुत मुश्किल से, बहुत सारे पार्ट्स दुकान में खोजने के बाद, ये शोरूम में भी अवेलेबल नहीं था, बहुत सारे पार्ट्स दुकान में खोजने के बाद ये हमें मिल गया है। बट थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें, जैसे बीच में बैरिंग नहीं है, इसमें बैरिंग है। बट ये देख के लग रहा है कि ये लग जाएगा, ठीक है। जैसे हमने ये पिन इसमें डाल दिया, ये पिन इसमें साइज में ठीक है इसमें, बट इसमें बैरिंग में भी है, ठीक से लग जा रहा है। तो ये देखते हैं, थोड़ा एक्सपेरिमेंट करना होगा। ये देख सकते हैं इस तरह से, ये यहाँ इसमें पिन में, इसमें ये भी ठीक ही है, ज़्यादा ढीला नहीं है, ये हो जाएगा। तो ये थोड़ा हमें एक्सपेरिमेंट करके लगाना पड़ेगा। लगाने के बाद फिर चेक करना होगा कि इसका लगाने के बाद सही आवाज़ होता है कि नहीं, क्योंकि ये जो सेम मॉडल है मिल नहीं रहा है कहीं पर भी। ये शोरूम में भी हमने देख लिया, सारे पार्ट्स दुकान में जहाँ जहाँ था देखना था वो देख लिया, कहीं मिल नहीं रहा है, ठीक है। तो अब देखते हैं इसको लगाने के बाद ये साउंड सही होता है कि नहीं,
ये रॉकर सही काम करता है कि नहीं। उसके बाद अब गाड़ी में फिट करके दोस्तों, उसके बाद फिर हम चेक करके फिर आपको बताते हैं कि ये सही हुआ कि नहीं हुआ। तो दोस्तों फाइनली जो हमने एक्सपेरिमेंट किया वो कैम रॉकर जो हमने इसमें लगाया है वो गेज बेयरिंग के साथ वाला, वो ऑलरेडी सब तो सेट हो गया, सारा कुछ सेटिंग सही हो गया। और ये हमने टैपिट भी बढ़िया से एडजस्ट कर लिया है, इनटेक और एग्जॉस्ट दोनों को अच्छी तरह से सेटिंग कर लिया है। और सेट करने के बाद ये सारा कुछ सही वर्क कर रहा है। अब उसके बाद हम अभी इसे स्टार्ट करेंगे गाड़ी को फिट करके, फिर पता चलेगा ये साउंड कैसा कर रहा है। तो दोस्तों वो तो सब कुछ ठीक है, बाकी और एक चीज़ आपको बताना है हमें कि ये जो दोनों रॉकर है, ये दोनों रॉकर जो होता है ये अलग अलग रॉकर होता है। जैसे स्प्लेंडर में सब एक रॉकर होता है, ये इसमें अलग होता है। जैसे देख सकते हैं ये देख सकते हैं, ये आपका एग्जॉस्ट है जो आपका एग्जॉस्ट में ही लगेगा। दूसरा तरफ लगाएंगे तो ये सही से सेटिंग नहीं करेगा, काम नहीं करेगा। ठीक है, इधर एक घाट बना हुआ रहता है, देख सकते हैं ये घाट वहाँ पे कैम में एक बना हुआ रहता है, उस वहाँ पे कैम में ही काम करेगा ये। ठीक है, उसी तरह दूसरा जो है इनटेक है, ये देख सकते हैं इसमें आई लिखा हुआ इनटेक, ये जो है ये आपका इनटेक साइड में ही रहेगा। और ये आप दूसरा साइड लगाएंगे तो ये सही काम नहीं करेगा, आवाज़ करने लगेगा। तो इसीलिए जो दो रॉकर है, दोनों रॉकर को आपको दोनों तरफ जहाँ जहाँ लगता है उधर ही लगाना है। ये उल्टा लगाएंगे तो सही काम नहीं करेगा आपका। तो दोस्तों हमने फाइनली गाड़ी को पूरी तरह से फिट कर लिया है। ठीक है, हमें रॉकर तो ये जो था ये ओरिजिनल तो हमें नहीं मिला कहीं भी, बट वो हमने देसी ही कहीं से जुगाड़ करके कैसे भी वहाँ के हमने लगाया है। ठीक है, उसके बाद हम ये गाड़ी को पूरी तरह से फिट कर लिए हैं। टैपिट हमने सब सारा कुछ अच्छे तरह से एडजस्ट कर लिया है। इनटेक एग्जॉस्ट दोनों वेल को बढ़िया से सेट कर लिया है, टैपिट को भी अच्छे तरीके से। अभी हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे, उसके बाद साउंड चेक करते हैं। आप लोगों को भी साउंड चेक कराते हैं कैसा साउंड स्टार्ट हो रहा है। सुन सकते साउंड कितना मीठा हो गया, साउंड एकदम मक्खन जैसा हो गया। बंद करते हैं फिर स्टार्ट करेंगे। बंद कर दिए, अब एक बार स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बस इतना सा ही ये वीडियो था, उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। तो और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।